नमस्कार दोस्तों। आज हम बात करेंगे कैसे आप खांसी का इलाज, अगर आपको काफ़ी ज़्यादा पुरानी खांसी है, अगर आपको भयानक खांसी आ रही है, काफ़ी खांसी आ रही है, तो उसका इलाज आप आयुर्वेद के तरीके से कैसे कर पाओगे। तो दोस्तों उसके लिए 3-4 ग्राम पुनर्नवा की जड़ का पाउडर, 3-4 तुलसी पत्ता, 2-3 काली मिर्च, इन सभी को कूट पीस कर 1 गिलास पानी में इतना उबालें कि पानी आधा रह जाए। फिर इस काढ़े में आप थोड़ी-सी मिश्री डाल दें, मिश्री वही जो धागे वाली होती है। तो इस काढ़े को आप दिन में 2 से 3 बार पिएँ। और हमारा आपसे एक निवेदन है दोस्तों कि जब ये आप काढ़ा बनाएँ, तब आप मिट्टी या पीतल के बर्तन ही इस्तेमाल करें, एल्युमीनियम के बर्तन कभी भी इस्तेमाल ना करें। तो इस काढ़े की मदद से आपकी पुरानी से पुरानी खाँसी, अगर आपको काफ़ी ज़्यादा खाँसी आ रही है, तो उसमें आपको बहुत अच्छे इसके परिणाम मिलेंगे। धन्यवाद।